हेलो फ्रेंड आसिफ फ्री मु आपन सहित कथा हेपी। बहुत सारा लोकों क्वेश्चन मो पाखक आसु सारा क्वेश्चन थिला कि अलग अलग नंबर रे अलग अलग रिंगटोन केमी लगे बहुत सिंपल किंतु जो मान जଣା ना फ्री को शेष पर्यंत देखूँ और जो मैंने जानी से मैंने देखी मु आपन गोटे छोट टिप्स बतईबी कारण बहुत सारा लोकों कहबार अच्छी कि कंटेस्ट नंबर ओपन तो कर नौकरी किंतु एसी रिंगटोन लगे ऑप्शन आसुनी। जदि आप जानापी चाहते निहाती फ्री को शेष पर्यंत देखूँ। हेलो फ्रेंड मो ना सत्या आप समस्त को स्वागत करुच्छे मोर यूट्यूब चैनल टीएफ ओडिया फ्री स्टार्ट करने आगु गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे थी बेल आइकन टीपी ऑल सिलेक्ट करने को जमार भूलेंगे ना। तो आसतु फ्रेंड मुझे आपको जन दूसरी फोन रे डायलर ओपन करी व्यू कॉन्टैक्ट रे क्लिक करके कॉन्टैक्ट लिस्ट ओपन करी जो कॉन्टैक्ट नंबर रे आपन अलग रिंगटोन लगे चाहते से ही कॉन्टैक्ट नंबर ये सर्च करने कॉन्टैक्ट नंबर ओपन करी तो आपन तले देखिए ऑप्शन क्या मिले कॉन्टैक्ट रिंगटोन सिलेक्ट करेंगे यापर ये सेटिंग्स रे क्लिक करेंगे एठू आप शो रिंगटोन लगे चाहूँ ये आप रिंगटोन सिलेक्ट करने। तो फ्रेंड गोटे कथा कि मन रखिए जे कॉन्टैक्ट नंबर फोन मेमोरी रे सेव थी दरकार जदि से मेमोरी रे अच्छी एमती आप कस्टमाइज करें ठीक अच्छे सिलेक्ट कलापर एसु बेक करी। तो फ्रेंड आप देखिपुं कॉन्टैक्ट नंबर अलग रिंगटोन सेट हो सारी इवेन गूगल रे जदि अच्छी ताले मु ट्राए करी हेलानी फोटो आपड़ करें एमती जदि नंबर फोन मेमोरी रे सेव थी ताले आप कस्टमाइज रिंगटोन लगे पारे सो रिंगटोन आप निज नंबर लगे चाहते अलग अलग नंबर अलग अलग रिंगटोन सेट करें। जदि आपको फ्री भल फ्री किसी भी जाना मिला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे। जय जगन्नाथ।